पढ़ी है सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम वाले ही सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, उसको फिजा में थोड़ा मोड़ दीजिए कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, गौसे आज़म इमाम में मुबीन बेनज़ीर, गौसे आज़म इमाम में मुबीन बेनज़ीर, गौसे आज़म में जा चुके हैं। कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, गौसे आज़म इमाम मुबीन बेनज़ीर, गौसे आज़म जिसे चाहे दे, जिस कदर चाहे दे, तू जिसे चाहे दे, जिस कदर चाहे दे, तू जिसे चाहे दे, जिस कदर चाहे दे, तेरी बख्शिश निराली अता बेनज़ीर, तेरी बख्शिश निराली अता, जिक्र से तेरे सब टल गई मुश्किलें, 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 नामों से तेरे पाए रिहाई असीर, नामों से तेरे पाए रिहाई, कुछ नहीं मांगते तेरे दर के सेवा, कुछ नहीं मांगते तेरे दर के सेवा, कुछ नहीं मांगते, कुछ नहीं मांगते तेरे दर के सेवा, कुछ नहीं मांगते तेरे दर के सेवा, कैसे सुल्तान है तेरे दर के फकीर, कैसे सुल्तान है तेरे दर के फकीर, ये वज़ीफ़ा है हर गम का दर मावकार, ये वज़ीफ़ा है हर गम के दर मावकार, ये वज़ीफ़ा है हर गम का दर मावकार, ये वज़ीफ़ा है हर गम का दर, गौस पाक के जिक्र का कमाल ये कि गौस पाक की मौजूदगी में होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये वज़ीफ़ा है हर गम का दर मावकार, ये वज़ीफ़ा है हर गम का दर मावकार, ये वज़ीफ़ा है हर दर मावकार, गौसे आज़म
اعظم مدد المدد دستگیر غوث اعظم مدد المدد دستگیر کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا کچھ نہیں مانگتے کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا کیسے سلطان ہیں تیرے در کے فقیر کیسے سلطان ہیں تیرے در کے فقیر تیرے زیر قدم اولیاء اصفیاء تیرے زیر قدم فرماتے ہیں جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس سے کہہ دو جب تک میں کسی سے محبت نہیں کرتا کوئی مجھ سے محبت نہیں کر سکتا, جب تک میں کسی کی بات نہیں کرتا کوئی میری بات نہیں کر سکتا. ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں 2:30 بجے ابھی, ہاں عبد بھائی کے گھر پہ بیٹھے ہوئے, امرت بھائی کے یہاں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں اس وقت ذکر کر رہے ہیں. خدا کی قسم غوث پاک کے قول کے مطابق اس سے پہلے آج غوث پاک کی بارگاہ میں ہم سب کا ذکر ہو چکا ہے. سبحان اللہ, آپ خود فرماتے ہیں جب تک میں کسی سے محبت نہیں کرتا کوئی مجھ سے محبت نہیں کرتا, اور میری محبت کے لیے رب نے خاص دل چن رکھے ہیں. میں سب کے دلوں میں رہتا بھی نہیں ہوں, سب کے دلوں میں رہتا نہیں, اور بتا دو لوگوں سے کہ جو مجھے یاد کرے گا بخش دیا جائے گا, جو مجھے سوچے گا بخش دیا جائے گا, جو میرا نام لے کر بخش دیا جائے گا. رب نے مجھے لوح و قلم کا مالک بنایا ہے. غوث پاک فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. پڑھیں قادر سرور رہنما دستگیر تیرے زیر قدم اولیاء اصفیاء تیرے زیر قدم اولیاء اصفیاء سرور سرورا پیر روشن ضمیر سرور سرورا پیر روشن ضمیر یہ وظیفہ ہے ہر غم کا در ماوقار یہ وظیفہ ہے ہر غم کا در ماوقار یہ وظیفہ ہر دم کا در ماوقار غوث اعظم مدد المدد دستگیر غوث اعظم مدد المدد دستگیر غوث پاک سرکار کے دسترخوان پر کافی بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ کا خادم جو ہے نا غوث پاک کے خادم وہ کھانا لگا رہے تھے, کھانا ریڈی ہو گیا تھا. فرماتے ہیں غوث پاک آپ لوگ کھانا شروع کرو. وہ جو خادم تھا جو کھانے کو ریڈی کر رہا تھا فرمایا کہ تم بھی بیٹھ جاؤ. غوث پاک نے فرمایا تم بھی بیٹھ جاؤ. اس نے کہا حضور میں روزے سے ہوں, میں روزے سے ہوں. فرماتے ہیں غوث پاک بیٹھ جاؤ, تجھے روزے کا ثواب دلواؤں گا. سبحان اللہ, تجھے روزے کا ثواب دلواؤں گا. یہ کیا اصول کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں, لیکن غوث پاک اصول شکن بھی ہیں, اصول توڑنے والے بھی ہیں, اصول ساز بھی ہیں, اصول بنانے والے بھی ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اصول شکن بھی ہیں, اصول ساز بھی ہیں, اور اصول دا بھی ہیں, اصول جاننے والے بھی ہیں. اصول جانتے بھی ہیں, توڑتے بھی ہیں, بناتے بھی ہیں. آپ خود فرماتے ہیں مجھے قطب اللوح والقلم بنایا گیا, لوح و قلم کا قطب. مجھے رب نے وہ تقدیر کی تختی دے دی جو جس کو چاہوں یس کر دوں, جس کو چاہوں نو کر دوں. اللہ, غوث پاک فرماتے ہیں مجھے زمین کا قطب بنایا گیا, آسمان کا قطب, قطب الارض زمین, قطب البحر, قطب السماوات, قطب اللوح والقلم, قطب الانس, قطب الجن. اللہ نے مجھے ساری مخلوق کا قطب بنا دیا ہے. فرشتے بھی میرے نام کا وظیفہ لیتے ہیں, فرشتے بھی. میں خدا نہیں ہوں, میں رسول نہیں ہوں, لیکن خدا اور رسول تک پہنچنے کا سب سے مضبوط ذریعہ عبدالقادر جیلانی. بغیر میری مہر کے کسی کو ولایت نہیں ملتی ہے, بغیر میری مرضی کے. غوث پاک فرماتے ہیں جب کوئی نیک بندہ اللہ کو یاد کرتے کرتے متقی بنتا ہے تو اس کو اللہ ولایت کی ڈگری دینے کے لیے فرشتوں سے کہتا ہے کہ یہ جو سرٹیفکیٹ ہے نا ولایت کی, اسے پہلے میرے حبیب کو جا کے دکھا دو مدینے میں.
अगर मेरे हबीब इस पर ओके कर देगा तो फिर मेरी तरफ से इजाज़त है। तो जब फरिश्ते उस विलायत की सर्टिफिकेट को लेके हुजूर की बारगाह में जाते हैं, फरमाते हैं ये मैटर है, रब ने भेजा है, तो हुजूर फरमाते हैं पहले मेरे अब्दुल कादिर को दिखा दो। सुभान अल्लाह, इसमें मेरे अब्दुल कादिर की मोहब्बत है कि नहीं है, तो ठीक है वरना कोई बात नहीं, साइड में कर दो इसको। गौस पाक इंसानों के सजदों की कबूलियत की अलामत है, समझे। मैं जानता हूँ गौस पाक खुदा नहीं है, रसूल नहीं, लेकिन फरमाते मैं वाहिद जरिया हूँ गौस रब तक पहुँचने का, समझ रहे हैं आप। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अजीब शांति। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते, सूफिया कराम फरमाते हैं कि जो ख़ास सिफतें हुजूर के अंदर थी वही हुजूर के सदक़े में गौस पाक के अंदर थी। हुजूर का पसीने मुबारका कभी बदबू नहीं किया, गौस पाक का पसीने मुबारका भी हमेशा खुशबूदार रहता था हुजूर के जैसे। हुजूर के उतरे हुए जुब्बे पर कभी मक्खी नहीं बैठती थी, गौस पाक के उतरे हुए जुब्बे पर कभी मक्खी नहीं बैठती थी। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम करते तो कभी कभी बग़ैर वजू के मसल्ले पर खड़े हो जाते थे, सोते थे, सोने के उठे। अम्मी आयशा फरमाती हैं, हुजूर गौस पाक फरमाते, कज़ीम बुजुर्ग फरमाते हैं कि गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी कभी कभी सोते रहते थे और उठ के बग़ैर वजू के मसल्ले पर खड़े हो जाते थे, समझ रहे हैं आप। बहुत अभी मैं मतलब बताऊँगा तफसील डिटेल तो बहुत देर हो जाएगी, लेकिन ख़त्म, समझे। आप ख़ुद फरमाते हैं कि आपके बेटे ने कहा कि अब्बू हुजूर के अंदर एक सिफत थी, जब हुजूर चला करते थे तो बादल आपके सर पे साया करता था, आप चलते हैं तो बादल साया नहीं करता। गौस पाक फरमाते हैं बादल साया करता था, मैंने बादल को मना कर दिया, कहीं लोग सेम सेम न समझ गए। हाँ, अगर वो नबियों के सरदार हैं तो मैं वलियों का सरदार हूँ। हुजूर गौस पाक फरमाते हैं मैं वलियों का सरदार हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लोहो कलम के मालिक हैं, लोहो कलम तकदीर के मालिक हैं। गौस पाक फरमाते खादिम से बैठ जाओ तुम भी खा लो। उसने कहा हुजूर रोज़े से हैं, तो क्या फरमाया कि जो है तुम खा लो तुम्हें रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। उसने कहा नहीं हुजूर रोज़े से हूँ। फरमाया खा ले तुझे एक साल के रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। सुभान अल्लाह, एक साल के रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। उसने कहा नहीं हुजूर मैं रोज़े से हूँ। फरमाया खा ले तुझे दुनिया के सारे रोज़ेदारों के रोज़े का सवाब दिलवाऊंगा। तो नहीं बैठा, नहीं बैठा। तो गौस पाक से उसे घूर के देखा वो ज़मीन पर गिर पड़ा, उसके मुंह से ब्लड आ गया, वो तड़प रहा था। जितने मशायख किराम बैठे थे बोले शेखी माफ़ कर दें इनको, माफ़ कर दें और इनको जाने दें, माफ़ कर दें खादिम है आपका, समझ नहीं पाया। तो गौस पाक ने उस पर रहम की निगाह डाली, उठ के बैठ गया, फिर मुंह से बुलाया बोले इधर आ, करीब आया। तो गौस पाक फरमाते तू क्या समझता है अब्दुल कादिर बोलता है, अब्दुल कादिर की ज़बान से कादिर बोलता है, क्या समझता है, शरीयत के खिलाफ कर रहा हूँ, अब्दुल कादिर की ज़बान से कादिर बोलता है। मेरी मोहब्बत जिनके दिल में होगी उनका दिल नरम हो जाएगा, गौस पाक फरमाते। ऐसे वैसे नहीं, ऐसे से दिग्गज दिग्गज लोग गौस पाक के यहाँ झाड़ू लगाते थे ना। जो मैं कल फ्लाइट में पढ़ रहा था अखबारुल अखिया शरीफ, शेख अबू सईद कैलवी की तारीख पढ़ रहा था, बाप रे बाप, इतने बड़े बुजुर्ग थे, जिस पत्थर पर खड़े होकर अजान देते थे वो पत्थर पांच पांच टुकड़े हो जाता था, इतने बड़े दबदबे वाले, इतने बड़े अल्लाह के वली थे। लेकिन गौस पाक सरकार की जूती शरीफ को इसे पकड़ पकड़ चला। गौस पाक जब ऐसे आने वाले होते ना तो गौस पाक के आने से पहले वो पानी का छिड़काव करते थे, फिर झाड़ू लगाते थे, फिर ऐसे हाथ बांध के खड़े रहते थे घंटों घंटों। गौस पाक घोड़े से उतरते थे तो गौस पाक के पीछे पीछे चलते थे, फिर जब गौस पाक अपने खिताबत के मेंबर से उतर के फिर चलते तो फिर वो झाड़ू लगाते थे, इतने बड़े। और जब गौस पाक अपने घोड़े की पर बैठ जाते जैन पर तो उन गौस पाक की जूती शरीफ को अपने हाथ में लेते थे और लेके झुक के कुछ दूर तक चला करते थे। किताब में लिखा हुआ कुछ दूर तक चला, तो गौस पाक फरमाते क्या कर रहे हो अबू सईद बका बिन बतू, क्या कर रहे हो, बस करो। तो खुदा कसम इतने बड़े बड़े औलिया थे, इतने बड़े बड़े औलिया थे, एक इशारे में जमीन आसमान को नचा दें, इतने बड़े बड़े लोग, नाम शेख बका बिन बतू, शेख अबू सईद कैलवी, शेख अबू हफ्स, इतने बड़े बड़े लोग थे। तो गौस पाक सरकार फरमाते क्या कर रहे हो, तो फरमाते क्या करूँ या शेख, खुदा तक पहुँचने का इससे इसके अलावा कोई और जीना नजर ही नहीं आता, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं। बड़ी शान है गौस पाक की। गौस पाक की मोहब्बत के लिए एक शर्त है, इंसान कंजूस ना बने, इंसान सखी बने, सच बोले, गीबत ना करे। फरमाते हैं गौस पाक दिल को गीबत से बचा लो, मैं तुम्हें खुद ढूंढ लूंगा तुम कहाँ रहते हो। लोगों से कह दो लोग मेरी बारगाह में आना चाहते हैं, बहुत तड़पते हैं, लोगों से कह दो ये अगर वो मेरी बारगाह में आने के लिए तड़पते हैं तो मैं भी अपने गुलामों से मिलने के लिए तड़पता हूँ, मैं भी अपनी बारगाह में सबको देखना चाहता हूँ। ऐसा नहीं कि आप ही और हमसे तो गौस पाक चाहते हैं, तभी तो हम लोग गौस पाक को चाहते हैं। लोगों का दिल मेरी मुट्ठी में, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उसे शेर फिर से पढ़ लें, दुआ कर दे मियां। कादिरा सरवरा रहनुमा दस्तगीर, तेरे ज़ेरे कदम
اولیہ اصفیا تیرے زیر اولیا اصفیا تیرے زیر قدم اولیا اصفیا سرور سرورا پیر روشن ضمیر سرور سرورا. ابھی نہیں احساس ہو رہا نا بابو شیخ میں جاؤ گے تو احساس ہو رہا کہ یہ صحیح کہہ رہا تھا کوئی جھوٹا کوئی صحیح کہہ رہا تھا. کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا کچھ نہیں مانگتے کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا کیسے سلطان ہیں تیرے در کے فقیر کیسے سلطان ہیں تیرے